आप खाना मत फेंको साहब, इस गरीब के पेट में चल जाएगा साहब। खाना मत फेंको साहब, लाओ साहब मुझे दे दो। लंड ले ले मेरा। ए साहब कुछ खाने को दो ना साहब। ए साहब कुछ खाने को दो ना साहब। साहब ये त्रिकारी टट्टा बचपन से घुमा हुआ है। नहीं, मैं इससे एक सवाल पूछना चाहता हूँ। ये जो धरती है, ये जो दुनिया है, ये जो प्रकृति है, ये कोई रंडी खा रहा है, ये कोई रंडी खा रहा है।